हमारे पास एक आईटेल का इसी फ़ोन है जिसका चार्जिंग पिन ख़राब है, उसका चार्जिंग पिन डालना है। तो डालते हैं, पहले खोल लिया जाए, बैटरी रिमूव। चार्जिंग सॉकेट निकालेंगे। हीटिंग एयर रखना चाहिए 4-5 पे, 4-5 के बीच में रखना चाहिए। हीटिंग 400 से 450 के बीच में रखना चाहिए। तो ये पेस्ट लगा लिया जाए इधर जहाँ पे निकाले सॉकेट, वहाँ से उधर सोल्डिंग से साफ कर लिया जाए, जैसे कि अच्छा दिखे, क्लीन एकदम से। देखो इस तरीके से साफ कर लिया जाए। दे दीजिए, तोड़ दीजिए। और इसको पेस्ट लगा के थोड़ा इस पर कर दीजिए, जिससे कि आसानी से बैठ सके और एकदम टाइट चिपक जाए। डब्बा ही कहाँ था? ठंडा दिया था यहाँ पर, एक रबड़ लगा था। तो हीटिंग करिए इसको पहले, इसके बाद सॉकेट बिठा दें। चार्जिंग हो 5 पिन होता है इसका। एकदम अच्छे से सोल्डिंग हो चुका है। अब चार्जिंग चेक करते होता है कि नहीं होता है। चार्जिंग देखिए हो रहा है, एकदम परफेक्ट लगा है चार्जिंग सॉकेट। चलो इसको फिक्स कर दें।